महकमे मौसमियात ने पेशन गोई की है कि आज शाम से 31 मार्च के दरमियान वादी के कई इलाकों में दरमियानी दर्जे की बर्फबारी हो सकती है, जबकि इस दौरान गरज चमक के साथ 40 से 50 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं भी चल सकते हैं। महकमा ने काश्तकारों को मशवरा दिया है कि वो 29 से 31 मार्च तक अपनी ज़राई सरगर्मी को आर्जी तौर पर रोक दे ताकि फसलें खराब मौसम के असरात से महफूज रह सके। साथ मुसाफिरों को भी सफर की मनसूबा बंदी एहतियात करने की हिदायत की गई है, क्योंकि खराब मौसम की बाइस पहाड़ी रास्तों पर रुकावटें पेश आ सकती है।